यह है जी सियालकोट की दूसरे दिन की कंडीशन, यानी 28 अगस्त की। इससे पहले कभी सियालकोट में इतना सैलाब नहीं आया। हम सब घर बार छोड़कर चले गए हुए थे। दूसरे दिन वापस आ रहे हैं अपने घरों में, देखने जा रहे हैं क्या कंडीशन है। इससे पहले अक्सर ऐसा होता था कि रात को पानी निकल चुका होता था गली मोहल्लों को छोड़ देता था पानी। और ये पहली दफ़ा हुआ है कि दूसरा दिन भी पूरा सियालकोट डूबा हुआ है। ये हमारा मोहल्ला है नेकापुरा, ये तो ऑलमोस्ट सारे का सारा ही डूब चुका है। तारीख का ज़बरदस्त सैलाब है ये, इससे पहले कभी ऐसा सैलाब नहीं आया। ये नेकापुरे की गुंजान गलियाँ जो उस वक्त पानी से पार हैं। अल्लाह खैर करे, तारीख में कभी इतना सैलाब नहीं देखा जितना इस दफ़ा आ गया। ये तीसरा दिन है, पानी जूं का तूं खड़ा है। ये तारीख में पहली दफ़ा हुआ है कि सियालकोट के चारों नाले यकदम एट द सेम टाइम बिखरे हुए हैं। नाला एक, नाला डैक और पलहू। ये सारा पानी नाला एक है। नाला एक के बिखरने की वजह से ये सारा नेकापुरा ऑलमोस्ट आधा सियालकोट डूब चुका है। ओ तेरी